कैसे एक कैट ने छोटे से बच्चे की जान बचा ली। दरअसल लायरा नाम की एक कैट जो ब्राजील की सड़कों पर घूमती रहती थी, कुछ टाइम बाद उसकी देखभाल वहाँ के रेसिडेंशियल कॉम्प्लेक्स में रहने वाले लोगों द्वारा की जाने लगी। उन्होंने बिल्डिंग के एक कोने में एक बॉक्स रखकर लायरा के लिए घर बना दिया, जिससे उसे ठंड से बचाया जा सके। रात होने पर लायरा अपने घर में आकर सो जाया करती थी, लेकिन जब 5 फरवरी 2015 को लोगों ने लायरा के घर में देखा तो वो डर गए, क्योंकि लायरा के साथ एक 3 साल का बच्चा सो रहा था। वो बच्चा अपने परिवार से बिछड़ गया था। जब बच्चे को डॉक्टर के पास ले जाया गया तो पता चला कि अगर लायरा रात भर उससे चिपक कर नहीं सोती तो बच्चे की जान भी जा सकती थी। लायरा के लिए 1 लाइक तो बनता है।